नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ कृषक टुडे न्यूज चैनल से आरती शर्मा। कराते हैं आज आपको दिन भर की बड़ी खबरों से रूबरू। देश के जाने माने योगा आयुर्वेदाचार्य आध्यात्मिक गुरु डॉक्टर प्रकाश टाटा ने कहा, वर्तमान में पूरे देश में फ्लू बहुत तेजी से फैल रहा है, जिसके कारण लोगों को सर्दी, जुकाम, बुखार या तेज बुखार हो रहा है। इससे घबराने की जरूरत नहीं है। कुछ आयुर्वेदिक फॉर्मूले हैं जिनके उपयोग से निश्चित ही आराम मिलेगा। आयुर्वेद में सभी रोगों का इलाज संभव है, इस फॉर्मूले का उपयोग जरूर करें। डॉक्टर टाटा देश के जाने माने आयुर्वेदिक डॉक्टर है, जिन्होंने देशी जड़ी बूटियों से इलाज कर सनत जय सूर्या ठीक किया और आयुर्वेद का नाम पूरे विश्व में विख्यात किया। डॉक्टर टाटा 65 देशों में आयुर्वेद का डंका बजा चुके हैं। नमस्कार, अजनेरी धाम की जय, भगवान धन्वंतरी की जय। पूरे भारतवर्ष में बुखार, खांसी, सर्दी से लोग परेशान हैं। उसके लिए एक अचूक औषधि लेकर आए हैं। तुलसी का रस 11 बूंद, पपीता का पत्ते का रस 11 बूंद, 1 चुटकी काला नमक, 1 चुटकी अजवाइन का पाउडर, 1 चुटकी हींग, सबको मिला के आधा चम्मच शहद में सुबह शाम खाएं। सर्दी, बुखार, खांसी से छुटकारा पाएं। पूरे भारतवर्ष में ऐसा वायरल फैला हुआ है, लोग परेशान हैं। उससे छुटकारा पाने के लिए अचूक औषधि जरूर अपनाएं। थैंक यू।